स्टार्ट विद लॉज ऑफ मोशन. नेक्स्ट यूनिट पहले रेडियल एक्सेलरेशन कर लेते हैं. वी वर डूइंग सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन दैट डे. वेलोसिटी सर्कल था. डू यू रिमेम्बर दिस वे यू हैड योर वेलोसिटी सर्कल V1, V2 and delta V. This was your angle and this was the center. Aise tha? If you say that angle is very very small, let delta theta approach to zero. First of all, what was our expression? Delta dv by dt. That was equal to v omega. जहां से हमने दो एक्सप्रेशंस डिराइव किए थे, कैन यू टेल मी व्हिच वर द टू एक्सप्रेशंस फॉर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन दैट वी डिराइव्ड यस्टरडे. फॉर्मूला फॉर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन दैट वी डिराइव्ड ऑन सैटरडे. ए इज इक्वल टू वी स्क्वायर ओवर आर एंड आर ओमेगा स्क्वायर. दो फॉर्मूले थे. वी स्क्वायर ओवर आर एंड आर ओमेगा. So dv by dt एक तो v omega, that means this was centripetal acceleration. तो हम centripetal acceleration की direction वही लेंगे जो dv की है, means delta v. First point is this, delta v will give us the direction of acceleration. Delta v will give us the direction of acceleration. So let delta theta approach to zero. So what will happen? V2 will coincide with V1. अगर ये जीरो हो गया तो V2 ये V1 से कोइंसाइड करेगा. ये आपके V1 या V2 कुछ भी दोनों कह लो, कोई भी है, क्योंकि इन दोनों का मैग्नीट्यूड V है. तो ये आपका V है एंड इन दैट सिचुएशन डेल्टा V विल बिकम परपेंडिकुलर. अगर ये दोनों कोइंसाइड कर रहे हैं तो डेल्टा V परपेंडिकुलर हो जाएगा, राइट. एंड इन एनी सर्कल वेलोसिटी एंड this radius are also perpendicular. Radius or velocity ek dusre ke perpendicular hote hai. Delta v is perpendicular to velocity. So delta v is perpendicular to velocity, velocity is perpendicular to radius, that means delta v and radius are in the same direction. What this? Iska matlab kya hai? Delta v is along the radius or our centripetal acceleration is along the radius. So that's why for this reason centripetal acceleration is also called radial acceleration. So write down a question here. Why is centripetal acceleration also called radial acceleration? Because it acts along the radius. Because it acts along the radius towards the center of the circle. Iski direction yahi lete hai na. It acts along the radius towards the center of the circle always. So ye radius ke along act karti hai. And why? Uska reason further we have explained. Is the reasoning clear to you? Because when delta v, theta is very very small, delta v is perpendicular to v, v is perpendicular to r, that means delta v is along radius. Its direction is along the radius. Fine. So first of all, there are some terms to recapitulate. ये जो आपने नाइन्थ में पहले से की हुई है, बोर्ड ने भी मतलब जो सिलेबस दिया है उसमें सिर्फ क्वालिटेटिव टर्म्स बोली हुई है कि जस्ट एक रिविजन टाइप ये कर लो, ठीक है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, वट इज इनर्शिया, वट इज फोर्स. हाँ जी, नेक्स्ट यूनिट यूनिट थ्री है. दिस इज यूनिट नंबर थ्री, लॉज ऑफ मोशन. सो इनर्शिया,
inertia is the ability of a body, ability of an object to resist any change in its state of rest or uniform motion, pehle sun lo, or uniform motion, unless acted upon by a net external unbalanced force. Yeah, when acted upon by a net external unbalanced force. सबसे पहले होता क्या फोर्स क्या होता है इट्स अ पुश और पुल दैट चेंजेस और टेंड्स टू चेंज द स्टेट ऑफ मोशन ऑफ एनी ऑब्जेक्ट इट्स डायरेक्शन इट्स शेप और इवन स्पीड और डायरेक्शन ठीक है तो उसको हम क्या कहते हैं फोर्स तो लिखो पहले फोर्स फोर्स इज अ पुश और पुल दैट चेंजेस लाइक यू आर पुशिंग अ वॉल आप वॉल को पुश नहीं कर पाते बट आपकी टेंडेंसी तो यही थी ना उसको पुश करने की टेंडेंसी सो फोर्स इज अ पुश और पुल दैट चेंजेस और टेंड्स टू चेंज चेंजेस और टेंड्स टू चेंज द स्टेट ऑफ मोशन द स्टेट ऑफ मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट चेंजेस और टेंड्स टू चेंज द स्टेट ऑफ मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट कॉमा इट्स डायरेक्शन इट्स स्पीड or even its shape its direction speed or even its shape so ye examples already aap kar chuke ho kaun se example hai ball hai ball ko aap push karo ground pe to move karne lag jayegi uski state change ho gayi aapne push kiya move kar rahi thi to aapne aage pair rakh diya to wo stop ho gayi so it is a push or pull that can change the state of motion usko rest se motion motion se rest pe la sakti hai इफ द बॉल वॉज मूविंग ऑन अ स्ट्रेट लाइन आपने उसको थोड़ा और पुश किया उसकी डायरेक्शन चेंज कर दी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी उसकी स्पीड चेंज कर दी उसको फास्ट कर दिया स्लो कर दिया दैट इज ऑल्सो अप टू यू फ्रिक्शनल फोर्स ड्यू टू ग्राउंड विल स्लो इट डाउन तो फोर्स वो चीज है जो उसको उसकी स्पीड को भी चेंज कर सकता है राइट देन क्ले बॉल को हैंड्स में लीजिए और इट इट्स शेप विल ऑल्सो चेंज ये सब आपने किया हुआ है लोअर क्लासेस में राइट तो अब इनर्शिया क्या है वो भी आपने पढ़ा हुआ है कि सपोज देयर इज अ बुक ऑन द टेबल यू कैन इजीली मूव इट बिकॉज इट्स मास इज लेस इट कांट रेजिस्ट टू द चेंजेस लाइकली टू बी ब्रॉट अबाउट बाय यू यू आर अप्लाइंग फोर्स ऑन द बुक यू योर टेंडेंसी इज टू चेंज इट्स स्टेट बट द बुक प्रेफर्स टू बी एट रेस्ट तो वो आपके चेंज को रेजिस्ट करना चाहेगी पर इतना कर नहीं पाएगी क्योंकि उसका मास कम है तो यू विल बी इजीली बी एबल टू मूव द बुक But on the other hand, if you have a refrigerator kept over here, will you be able to move it so easily? No, क्योंकि अब उसका mass इतना ज़्यादा, उसका inertia इतना ज़्यादा है कि it will be able to resist to the changes that you want to produce in its state. So it depends upon mass of the object. More is the mass, more is the inertia, right? तो लिखे inertia क्या होता है? अब मतलब हमारा force state को change करना चाहता है और body उस change को resist करेगी. फॉर एग्जाम्पल आप बैठे हुए हो आपका मन ही नहीं कर रहा उठने का ठीक है आपको क्या कह रहा है आपके मदर आपको सुबह उठाते हैं उठ जाओ आप कह रहे हैं नहीं मैंने नहीं उठना ये इनर्शिया है कि आप जिस स्टेट में यू वॉन्ट टू बी इन दैट स्टेट ओनली अगर आप मूव कर रहे हो आप भाग रहे हो आपका मन ही नहीं कर रहा रुकने का आप चाहते हो कि मैं भागता ही रुक होता है कभी ऐसे मे बी एथलीट्स के साथ होता है मे बी एथलीट्स के साथ होता हो है ना अब ये फैन है हम इसको बंद कर देते तो भी कुछ देर चलता ही रहता है ना इसका मन नहीं करता रुकने का स्लोली फ्रिक्शन ऑफ एयर इसको रेस्ट पे लेके आता है आप ऐसे समझो ठीक है तो लिखिए इनर्शिया की डेफिनेशन सो इट इज प्रॉपर्टी ऑफ एन ऑब्जेक्ट इनर्शिया इज द प्रॉपर्टी ऑफ एन ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी ऑफ एन ऑब्जेक्ट टू रेजिस्ट एनी चेंज To resist any change in its state of rest, दो ही states हो सकती हैं बता देते हैं In its state of rest or uniform motion, कब वो resist करेगी when acted upon by a net external unbalanced force. So I repeat, it is the property of a body to resist any change in its state of rest or uniform motion when acted upon by a net external unbalanced force. अब हमने unbalanced force mentioned किया. There are two types of force, balanced and unbalanced. ठीक है? अब suppose कर लो कि a C center में है, ठीक है?
और इस साइड से श्रेया उसको पुल कर रही है, उस साइड से समृद्धि उसको पुल कर रही है, अगर दोनों इक्वल फोर्स लगा रहे तो क्या असीस किसी भी डायरेक्शन में मूव करेगी? नहीं करेगी। तो ये बैलेंस फोर्स है। सो व्हेन टू और मोर देन टू फोर्सेस एक्ट ऑन एन ऑब्जेक्ट और ऑन अ सिस्टम इन सच अ वे दैट दे कैंसल ईच अदर, दे आर एक्टिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन एंड दे कैंसल आउट ईच अदर, देन द फोर्स इज बैलेंस। ठीक है, अब इधर रिद्धि भी आ जाती है एक साइड पे, इधर से दो गर्ल्स उसको पुश कर रही है, उधर से एक ही, अब वो तो मूव कर ही जाएगी, है ना, अब तो उधर उसको डिस्प्लेस कर ही देगी। सो दैट इज अनबैलेंस फोर्स, एक साइड पे ज्यादा फोर्स लग रहा है, दूसरी साइड पे कम लग रहा है, अनइक्वल फोर्सेस आर एक्टिंग। व्हाट दिस, चलिए लिखिए, बैलेंस्ड फोर्स, टू और मोर देन टू फोर्सेस एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट, टू और मोर देन टू फोर्सेस एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट दैट कैंसल आउट ईच अदर, दैट कैंसल आउट ईच अदर बीइंग इक्वल एंड ऑपोजिट, दैट कैंसल आउट ईच अदर बीइंग इक्वल एंड ऑपोजिट। Giving net resultant zero. अब तो resultant भी कर लिया आपने, कैसे निकालते हैं? Giving net resultant zero. ठीक है? Being equal and opposite, giving net resultant zero. They are called balance forces. So balance forces are not able to produce any motion in the object usually. ठीक है? Unbalanced में क्या होगा? कि there are unequal forces acting. So resultant will not be zero and there will be some motion taking place. So likh lijiye unbalanced forces, two or more than two forces, two or more than two forces acting on a system or acting on an object, acting on an object that don't cancel out, that don't cancel out and give a non-zero resultant. That don't cancel out and give a non-zero resultant. ठीक है? And what is the main factor on which inertia depends? कौन सा factor है? Mass. Main factor on which inertia depends is mass. So you can give the example of book and refrigerator. Then there were three types of inertia. Do you remember inertia of rest, inertia of motion, inertia of direction? And Newton's first law of motion, do you remember? It is also called the law of inertia. So all the examples of inertia are also the examples of Newton's first law of motion. Do you remember the statement of Newton's first law of motion? Anybody? Yes. So every body in this universe continues to be in the state of rest or uniform motion. Unless acted upon by a net external undercurrent, जब तक फोर्स नहीं लगता तब तक ऐसे ही रहेगी। बुक को हाथ नहीं लगाया, रात को पढ़ी थी, सुबह भी वहीं पढ़ी मिलेगी, ऐसे ही होगा ना? तो वो है न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। जब तक आपने डिस्टर्ब नहीं किया किसी को, कोई उठेगा नहीं, वो सोया ही रहेगा, है ना? ऐसे ही होगा कि नहीं होगा? अपने आप उठ जाओगे स्कूल आने के लिए, नहीं? अब जैसे कई बार कहते हैं ना बच्चे, मैंने कुछ नहीं किया, ये गिर गया, अपने आप गिर गया, वो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ को वायलेट कर रहे हैं। अपने आप कुछ नहीं होता, वो उन्होंने कुछ किया होता है, है ना? तो वो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ को वायलेट करते हैं। चलो लिखो स्टेटमेंट, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, द लॉ ऑफ इनर्शिया। आप अपने मदर को कहते हैं ना, मुझे नहीं पता कुछ टूट गया, ग्लास टूट गया, मैंने तो कुछ नहीं किया, तो वो आपने ही किया होता है, आपको पता नहीं चलता, है ना? चलिए, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन स्टेटमेंट, एवरी बॉडी इन दिस यूनिवर्स कंटिन्यूज टू बी इन इट्स स्टेट ऑफ रेस्ट, इन इट्स स्टेट ऑफ रेस्ट और यूनिफॉर्म मोशन। यूनिफॉर्म इसलिए कि डायरेक्शन भी नहीं होगी, state of rest or uniform motion unless acted upon by a net external unbalanced force, unless acted upon by a net external unbalanced force.
वॉट इट क्लियर है? अब एग्जाम्पल्स ऑफ न्यूटन फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन और एग्जाम्पल्स ऑफ इनर्शिया वो सब आपको याद ही है, वो मैंने 9th में करके दिखाया था ये वाला एक्सपेरिमेंट क्लास में, आप में से कोई लेके आया था है ना। तो टम्बलर के ऊपर प्लेइंग कार्ड रखते हैं, उसके ऊपर कॉइन रख देते हैं, ठीक है, हैवी कॉइन रखना है, 1 रुपी का नहीं रखना, और कार्ड को हॉरिजॉन्टल लॉन्ग लॉन्गिट्यूडनल पोजिशन में रखना है, ऐसे नहीं रखना। तो वेन यू फ्लिक द कार्ड अवे द कॉइन फॉल्स डायरेक्टली इन टू द ग्लास टम्बलर। ये अब रीजन पता है आपको, क्या पता है, चलो बताओ। कॉइन एंड कार्ड आर एट रेस्ट इनिशियली, दे पोजेस इनर्शिया ऑफ रेस्ट। फिर क्या होता है, व्हेन वी फ्लिक द कार्ड अवे वी हैव अप्लाइड फोर्स ओनली ऑन द कार्ड नॉट ऑन द कॉइन। तो कॉइन बिना मतलब के क्यों जाएगा, मैंने इसको कहा चौक लेके आई, ये थोड़ी ना चली जाएगी, है ना, तो जिसको कहा है वही जाएगा ना, तो जो कार्ड है वो जाएगा, कॉइन तो वही रहेगा। अब पर ये हवा में तो रह नहीं सकता लटका हुआ, कार्ड निकल गया, कहाँ जाएगा ये, अपने वेट के अंदर टम्बलर में फॉल जाएगा। सो दिस इज योर फर्स्ट एग्जाम, ठीक है, क्लियर है? तो बस अभी तक एग्जाम्पल ही नोट करो, आई डोंट थिंक सो कि अभी आपको पूरा डिटेल लिखने की जरूरत है, राइट? तो लिखिए फर्स्ट एग्जाम्पल ऑफ इनर्शिया और फर्स्ट एग्जाम्पल ऑफ न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन एज वेल, यही वाला, इन कार्ड कॉइन एक्सपेरिमेंट when the card is flicked away the coin falls into the tumbler why? ठीक है, तो आई विल सेंड यू माई वीडियो वेर आई हैव परफॉर्म दिस एक्सपेरिमेंट, तो आप देख लेना, 9th में भी भेजी थी, आप भी देख लेना इफ यू वॉन्ट। सेकेंड था कैरम कॉइन्स, ये घर पे भी आप करते ही हो वैसे भी पता ही है आपको। सो यू हैव अ हीप ऑफ कैरम कॉइन्स विद अ स्ट्राइकर, इफ यू हिट वेरी केयरफुली ओनली द लास्ट कॉइन, ओनली द लास्ट कॉइन विल मूव, बाकी नहीं गिरेंगे। अगर आप ऐसे करके मार दोगे फिर तो सारे गिर जाएंगे, हम उसकी बात नहीं कर रहे, आपने फोर्स अप्लाई करना है सिर्फ लास्ट कॉइन, तो बहुत मतलब शार्प आपका हिट होना चाहिए, शार्प हिट होना चाहिए। तो इफ योर हिट स्ट्राइकर इज हिटिंग ओनली द लास्ट कैरम कॉइन देन अदर कॉइन्स विल नॉट फॉल, बिकॉज अननेसेसरीली वो क्यों ऐसे ही प्रॉब्लम में आए, उनके ऊपर तो फोर्स लगा ही नहीं है, जिसके ऊपर फोर्स लगा वो जाएगा, बाकी कॉइन वही रहेंगे अपनी पोजीशन, बिकॉज ऑफ इनर्शिया, बिकॉज ऑफ रेस्ट, दिस होल वर्ल्ड इज लेजी, ठीक है, तो वो अपने आप बिना मतलब कोई काम नहीं करेंगे उठ के, जब तक कोई कंपेल नहीं करता कुछ नहीं करेगा, राइट? थर्ड एग्जाम्पल बहुत फेमस जो आप करते हो, व्हेन अ कारपेट इज बीटन विद अ स्टिक, ये लिखना है आपने, लिख लो कैरम कॉइन्स का, व्हेन वी स्ट्राइक द लास्ट कैरम कॉइन, when we hit the yeah strike the last carom coin out of a heap of coins, the bottom, other coins don't fall why? Now next day, when a carpet is beaten with a stick, dust particles get attached. अब कारपेट के ऊपर डस्ट भी लगी हुई है, आप ऐसे करके करते हो ना, वो कोई भी चीज वो नीचे डस्ट निकल जाती है सारी, तो अब फोर्स किस पे लगाया आपने, कारपेट पे, डस्ट पे तो नहीं लगा सकते, इतने छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, ठीक है, उनको तो नहीं आप कुछ भी कर सकते, एयर को बीट कर सकते हो, नहीं कर सकते, वैसे डस्ट को भी नहीं कर सकते, तो जब आप कारपेट को बीट करोगे, कारपेट ऐसे ऐसे होगा है ना, तो वो तो मूव करेगा, उसको तो मूव करना ही पड़ रहा है, पर जो डस्ट है वो तो वही रहेगी जहां थी, अब कारपेट उधर हो गया, आपने उसको बीट किया वो उधर हो गया, डस्ट यहाँ हवा में नहीं रहेगी, अंडर इट्स वेट, हर चीज का वेट होता है, अंडर इट्स वेट दे विल आल्सो डस्ट पार्टिकल्स विल आल्सो फॉल ऑन द ग्राउंड, अब वो ग्राउंड पे गिर गए तो डिटैच हो गए, हमारी डस्ट बाहर आ गई, ठीक है, तो लिखिए व्हेन अ कारपेट इज बीटन विद अ स्टिक डस्ट गेट्स डिटैच्ड, when a carpet is beaten with a stick, dust gets detached.
Same principle is followed when a tree is shaken, the fruits fall down. बिल्कुल वैसे. अब फ्रूट्स लगे हुए ट्री पे अपने आप आपके सिर पे आके तो नहीं गिरेंगे वो, जब तक आप ट्री को हिलाओगे नहीं. आप वहां से निकल रहे हो, एक मैंगो आपके हाथ में आ गया, ऐसे तो नहीं होता. ऐसे तो नहीं होता कि आप निकल रहे हो, मैंगो टूट के आपके हाथ में आ गए. आपको एफर्ट करना पड़ेगा, है ना, आपको फोर्स लगाना पड़ेगा. तो पर क्योंकि वो फ्रूट्स हैवी हैं, तो जब वो ट्री हिलाया आपने तो वो फ्रूट्स नीचे गिरे. ठीक है, वही जो टूटने वाले होंगे वो नीचे गिरे. और बस वाले एग्जांपल्स उसके बाद कौन से हैं? बस वाले एग्जांपल तो वैसे ही फेमस हैं, इनर्शिया के एग्जांपल. सो व्हेन यू आर सिटिंग इन अ स्टेशनरी बस एंड द ड्राइवर सडनली स्टार्ट्स द बस इन फॉरवर्ड डायरेक्शन, आपको पता नहीं आप बातें कर रहे हो, है ना, तो ड्राइवर ने एकदम से तेज बस स्टार्ट कर दी, तो आपको जर्क किस डायरेक्शन में लगेगा? बैकवर्ड. ठीक है, छोटे छोटे बच्चों की जो है सिर पे लग जाता है, उनको पता नहीं होता, है ना. तो उसका रीजन क्या है? आप रेस्ट पे थे, आप रेस्ट पे रहना चाहते थे. ठीक है, तो व्हेन द ड्राइवर सडनली स्टार्ट्स द मोशन इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन, यू आर नॉट रेडी टू एक्सेप्ट टू दैट चेंज सो इंस्टेंटली. आप भी ढीठ हो, आप भी कहोगे कि मैं एकदम से चेंज एक्सेप्ट नहीं करूंगा, है ना. तो आप उस चेंज को पहले रिजिस्ट करोगे. अगर बस फॉरवर्ड गई, आप कहोगे मैं तो बैकवर्ड जाऊंगा. पहले आपकी बॉडी बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करके रेजिस्टेंस शो करेगी. To have a feeling of rest for a moment. तो आपको एक सेकंड के लिए रेस्ट की फीलिंग आएगी कि वो फॉरवर्ड गई, मैं बैकवर्ड, तो मैं रेस्ट पे ही हूँ. आपको लगेगा अभी मैं रेस्ट पे ही हूँ, तो वो कैंसल आउट हो गया वो चीज. तो यू विल हैव अ फीलिंग ऑफ रेस्ट फॉर अ मोमेंट. अब उसके बाद जब आप कहोगे बस तो अब मूव कर ही रही है, नाउ आई कांट डू एनीथिंग, आप भी अब उसकी मोशन का पार्ट बन जाते हो. नाउ यू ऑल्सो कम इन मोशन. Your body starts possessing now inertia of motion. ठीक है, तो ये आपका ये वाला example. अब on the contrary, अब आप motion share कर ली, अब बस break लगा दी उसने एकदम से, अब आप आगे गिरते, है ना. अब उसका फिर वही reason है. अब आप कहोगे कि मैं तो move कर रही हूँ, अब मैंने रुकना नहीं है, अब बस मत रोकना. अब उन्होंने बस पे break लगा दी, ठीक है, आपके feet rest पे आ गए, पर अपर पार्ट जो है वो अभी भी मूव कर रहा है, उसको अभी भी वो मोशन में है. थोड़ा सा आगे गिर के वो रेजिस्टेंस शो करेगा, बस की मोशन इधर को ही, वो आगे गिर के फिर कैंसिलेशन होगी. फीट पर तो रेस्ट पे आने पड़ेगा, वो बस के कांटेक्ट में, बट अपर पार्ट ऑफ योर बॉडी इज स्टिल इन मोशन फॉर अ मोमेंट. तो एक सेकंड के लिए जर्क लगेगा, सो दैट्स व्हाई यू हैव टू होल्ड द बस टाइटली टू अवॉइड फॉलिंग. दिस इज द रीजन, राइट. क्लियर एग्जांपल्स ऑफ इनर्शिया ऑफ रेस्ट. Now let us move on to inertia of motion. So, जब हम move कर रहे हैं, वही बहुत सारे example है, ये fan वाला ले लो सबसे पहले. So, when we switch off the fan, the blades keep on rotating for some time. ये rotate करते रहेंगे अगर vacuum में चलाएं हम. Vacuum में fan एक बार चला दो, हमेशा चलता रहेगा. क्योंकि वो resistance ही नहीं, वहां पे air ही नहीं है. Air का resistance slowly जो है, it will bring it to rest. Air का resistance इस पे act करेगा, तो धीरे धीरे ये rest पे आएगा. ठीक है, तो लिख लीजिए, व्हेन अ फैन रोटेटिंग फैन इज स्विच्ड ऑफ ब्लेड्स कीप ऑन रोटेटिंग फॉर सम टाइम. व्हेन अ फैन इज स्विच्ड ऑफ द ब्लेड्स कीप ऑन रोटेटिंग फॉर सम टाइम. ठीक है, सेकंड एग्जांपल, एथलीट रन सर्टेन डिस्टेंस बिफोर टेकिंग अ लॉन्ग जंप. अब अगर एक ही जगह पे खड़े खड़े आपको कहे कि लॉन्ग जंप मार दो, तो कितनी दूर जाओगे आप? ज्यादा दूर नहीं ना जा, फिर भी थोड़े स्टेप्स पीछे लेके फिर वापस आके भाग के जाओगे, तभी लॉन्ग जंप ले पाओगे ना. यहीं पे खड़े खड़े लॉन्ग जंप मार दोगे तो पहले कुछ टाइम तो आपको अपनी बॉडी को मनाने में लग जाएगा कि तुम्हारी स्टेट चेंज हो रही है ना. तुम रेस्ट पे थे, हम तुम्हें मोशन में ला रहे हैं, तो वो कहेगी मैंने नहीं आना. तो कुछ टाइम तो आपको उसको वो चेंजेस का एक्सेप्ट कराने में लग जाएगा, तो उतनी देर में बात खत्म हो जाएगी, है ना. आप उतनी देर में टाइम खत्म हो जाएगा, वो कहेंगे हो गया आपका, चलो नेक्स्ट आ जाओ. तो इसके लिए क्या है, पहले आपको अपनी बॉडी को मोशन में लाना पड़ेगा. सो बाय रनिंग सर्टन डिस्टेंस यू ब्रिंग योर बॉडी इन मोशन. जो रेजिस्टेंस है वो पहले शो हो जाएगा. अब आपकी बॉडी जब चेंज को एक्सेप्ट कर लेगी, उसके बाद आप लॉन्ग जंप मारो. सो दिस विल हेल्प यू इन टेकिंग अ लॉन्गर जंप.
So first of all, you have to bring yourself into motion. Then you can take along. ठीक है, हो जाएगा. Athlete runs certain distance before taking a long jump. फिर आइए वही बस वाले एग्जांपल्स. अब आप बस में हो, वो एक तो मैंने शेयर कर ही दिया कि ब्रेक लगी तो आप आगे को गिरे, वो इनर्शिया मोशन का ही है. हाँ, अब आपने देखा होगा कई लोग बस में खड़े होते हैं बाहर छलांग मारने के लिए, वो बाहर उतर जाते हैं. आपने शायद स्कूल बस से भी, वो यहाँ तो आपको अलाउड नहीं है, यहाँ तो आपको ऐसे जंप करने नहीं देते, पर जो रोडवेज की बसेस होती है उसमें हमने देखा लोग जंप कर जाते हैं बाहर. तो वो क्या जंप करके खड़े रहते हैं एक जगह पे, देखा करिए, वो या तो दौड़ते तो नहीं, मैंने देखे कभी है. अच्छा, अगर वो खड़े होने की कोशिश करें तो आगे को गिर जाते हैं, है ना. वहां पे स्टेबल होना मुश्किल है क्योंकि व्हेन दे वर इन मोशन दे हैड इनर्शिया ऑफ मोशन. अभी उनमें भी मोशन आई हुई है बस की स्पीड की वजह से. तो जब वो एकदम से रेस्ट पे आ गए, फीट तो रेस्ट में आना पड़ेगा पर सिर आगे को गिरेगा उनका, क्योंकि अभी भी वो कुछ पार्ट उनका मोशन में ही रहेगा फॉर अ मोमेंट. तो वो अगर तो ह्यूमन बीइंग्स हैं तो वो आगे को गिरेंगे ही गिरेंगे, है ना. तो हाँ, मोमेंटम भी यहाँ पे भी मोमेंटम भी आ जाएगी, पर अभी हम मोमेंटम पे पहुंचे नहीं, तो अभी हम इनर्शिया ऑफ मोशन से ही कर रहे हैं सारे. देन कम्स इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन का बेस्ट एग्जाम्पल वही ड्राइवर टेक्स सडन टर्न, इनवर्ड सर्कुलर टर्न. आपको बता के थोड़ी टर्न लेते हैं, वो कहते हैं मैं टर्न लेने लगा हूँ पकड़ लो बस, ऐसे तो नहीं कहते. आपको खुद को ही बस को पकड़ के रखना पड़ता है ना. तो वो जब इनवर्ड टर्न लेता है सर्कुलर, आप आउटवर्ड ऑपोजिट आउटवर्ड डायरेक्शन में यू टेंड टू फॉल अगेन टू कैंसल दैट इफेक्ट एंड टू हैव फीलिंग ऑफ स्ट्रेट डायरेक्शन फॉर अ मोमेंट. So you have to hold the seats of bus tightly. एक और example है mud guards, जो vehicles में mud guards हैं, वो भी इसी principle पे work करते हैं. Mud guards जो हैं, उससे क्या होगा? Tangentially जो mud है, that flies off tangentially. क्योंकि आपको पता है कि circular motion में जो velocity at any point is along the velocity along the tangent. तो अगर वो mud guard ऐसे tangentially लगा दिए जाएंगे तो मड जो है इट विल लीव द व्हील टेंजेंशियली इधर को. और मड गार्ड्स इस तरह से होते हैं ना, व्हील के साइड पे ऐसे एक ऐसे पार्ट लगा होता है ये मड गार्ड, तो वो मड जो है टेंजेंशियली निकलती रहती है. ऐसे ही मैरी गो राउंड में भी बोगीज जो है वो इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन की वजह से, या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी कह सकते हो, मूव आउटवर्ड्स. तो ये हो गया हमारा न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन. व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन? इट गिव्स अस डेफिनेशन ऑफ, सो इट गिव्स अस क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन अबाउट फोर्स. मोमेंटम अभी आएगी सेकंड लॉ से, ठीक है. व्हाट इज द फिजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन? इट गिव्स अस क्वालिटेटिव. अब आप बड़े हो गए हो तब तो आपको कहते थे डेफिनेशन बोल दो, चलो इतना ही बहुत है तुम्हारे लिए. सो इट गिव्स अस qualitative information about it. Second law से पहले momentum impulse define करेंगे हम, ठीक है. So let us come to momentum. And reminder, today you are having your test. ठीक है, टेस्ट है आपका 5 o'clock पे, और हार्डली 15 मिनट लगते हैं, मुझे लगता है 10 question के लिए 10 मिनट ही लगते हैं. तो प्लीज ऑल ऑफ यू अटेम्प्ट द टेस्ट. सो मोमेंटम इज प्रोडक्ट ऑफ मास एंड वेलोसिटी, प्रोडक्ट ऑफ मास एंड वेलोसिटी, एंड होती है क्वांटिटी ऑफ मोशन कंटेन्ड इन एन ऑब्जेक्ट. अब किस ऑब्जेक्ट में कितनी मोशन कंटेन्ड है, दैट इज कॉल्ड मोमेंटम. ठीक है, अब एक ट्रक आ रहा है, एक साइकिल आ रहा है, किससे डर लगेगा आपको, ट्रक से कि साइकिल से? ट्रक खड़ा हो तो भी डर लगता है ना, और साइकिल तेज आ रहा हो तो भी आप परवाह नहीं करते. उस यही रीजन है, मोमेंटम का डिफरेंस है. ऐसे ही होता है ना, साइकिल आपको दिखता ही नहीं है, ट्रक आपको दूर से दिख जाता है चाहे वो खड़ा ही पड़ा हो, है ना.
उसका रीजन यही है, दो फैक्टर्स हैं जिन पे मोमेंटम डिपेंड करते हैं, मास एंड वेलोसिटी। ठीक है, तो अब ट्रक का मास बहुत ज्यादा है तो स्पीड चाहे जितनी मर्जी कम हो, इवन देन इट विल कंटेन ग्रेटर अमाउंट ऑफ मोशन इन इट, सो इट इज डिफिकल्ट टू स्टॉप दैट ऑब्जेक्ट। ग्रेटर इज द अमाउंट ऑफ मोशन, इट इज डिफिकल्ट टू स्टॉप दैट ऑब्जेक्ट ऑन द एप्लीकेशन ऑफ फोर्स ऑल्सो। ठीक है, अब किसमें बचोगे तो ज्यादा चोट लगेगी, बोथ द ट्रक एंड साइकिल आर मूविंग विद द सेम स्पीड, तो किसके साथ हिट होने पे आपको ज्यादा चोट लगेगी? ऑफ कोर्स ट्रक के साथ, तो उसकी स्पीड उतनी है जितनी साइकिल की है, पर साइकिल का मास ही इतना कम है कंपैरेटिवली कि हमें कोई ज्यादा हार्म ही नहीं होगा। ठीक है, सो टू फैक्टर्स आर देयर। अब अगर वही चीज बहुत फास्ट आ रही हो, कई बार स्कूटर से भी बहुत डेंजरस एक्सीडेंट हो जाते हैं, अगर वो बहुत रैश ड्राइविंग कर रहे हो, अगर बहुत फास्ट चला रहे हो, फिर उसकी मोशन मोमेंटम बढ़ जाती है चाहे मास कम था, तो फिर अगर वो किसी को हिट करेंगे तो बहुत डैमेज हो। तो दोनों में से एक भी चीज ज्यादा हुई, अगर दोनों ही ज्यादा हुई तो फिर तो बहुत ही हार्मफुल है, ट्रक और वो भी फास्ट, तो अगर एक्सीडेंट हो तो कोई बचता ही नहीं है ना। तो दिस इज क्वांटिटी ऑफ मोशन कंटेन्ड इन एन ऑब्जेक्ट, राइट। अब इज इट अ वेक्टर और अ स्केलर? वेक्टर, बिकॉज इट डिपेंड्स ऑन वेलोसिटी व्हिच इज अ वेक्टर, सो मोमेंटम इज अ वेक्टर। क्वांटिटी यूनिट क्या है? केजी मीटर पर सेकेंड इज द एसआई यूनिट ऑफ मोमेंटम। डायमेंशन भी आप लिख लोगे m1 l1 t माइनस वन। ठीक है, चलिए